बंधुगण आपणकर कफ बा कोल्ड भली समस्या को दूर करने आज मु आपणक सह एमिति एक चमत्कारी घरोई उपचार शेयर करी जार सेवन करी आपणकर काश भली समस्या को तुरंत दूर कर पारे। बंधुगण यह बहु पुरातन एवं बहुत अधिक चमत्कारी घरोई उपचार होता है। यह बनवा बहुत सहज अटे एवं यार सेवन करी आपणकर काश भली समस्या को आपण तुरंत दूर कर पारे। ता छड़ा बंधुगण आपणकर ड्राई कफ बा सुखिला काश भली समस्या यह एक रामबाण घरोई उपचार अटे। काश भली समस्या आप विभिन्न प्रकार मेडिसिन प्रयोग करते कि कफ सिरप सेवन करते किंतु बंधुगण थरे मात्र यह बन ट्राए करूँ देखिए आपंकर काश भली समस्या संपूर्ण भाव ठीक हो तेज समय विलंब न करी आसतु जाना आज सहज घरोई उपचार टी आपति बनइबे एवं आपंकर काश बा कफ भली समस्या को दूर करने यार सेवन किंतु पूर्व मुझे कही रखी जब आपने आम चैनल को सब्सक्राइब करना तेज तल सब्सक्राइब बटन पर क्लिक कर चैनल को सब्सक्राइब कर पाखे नोटिफिकेशन बेल उपर निहाती क्लिक करूँ। याद्वारा आम जो नूतन वीडियो अपलोड करूँ ता नोटिफिकेशन आपने प्रथम पाइपर और आम चैनल माध्यम बहुत किसी शिक्षण जिन आपने शिखा पाइबे। बंधुगण कफ बा काश भली समस्या को दूर करने आज आम जो रेमेडी बनवा से आपको प्रथम सामग्री आवश्यकता पड़ो ताटे गुड़ जहाँ को आम जागेरी कही था। बंधुगण यह आपन को कौन भी तेजराती दुकान बहुत सहजरे मिल यह आपणकर काश भली समस्या को दूर करने बहुत अधिक चमत्कारी होता है। ता छड़ा यह आपणकर थंडा पा कोल्ड भली समस्या को दूर करता है। मु 2 चमच पाखापाखि गुड़ नहीं अच्छी एवं आपन को एथि द्वितीय सामग्री आवश्यकता पड़ो ताहटे सौंठ पाउडर जहाँ को ओडिया रे सुंठी गुंड कह जाए। बंधुगण सुंठी आपन को कौन भी तेजराती दुकान बहुत सहजरे मिल प्रथमे आपण सुंठी किणी आनतु एवं ताहाको ग्राइंडिंग करी एमिति पाउडर प्रस्तुत करंतु। बहु पुरातन कालरू कफ एवं कोल्ड भली समस्या को दूर करिया पई सुंठी एक चमत्कारी घरोई उपचार अटे। बंधुगण आजिर एही रेमेडी रे आपण सुंठीर प्रयोग निहाती करंतु। एठारे मु 1 चमच पाखापाखि सुंठी गुंडर प्रयोग करूअछि। एबे बंधुगण आपण को एथि पई तृतीय एवं शेष सामग्री आवश्यकता पड़िबो ताहाटे हळदी गुंड बा टर्मेरिक पाउडर। हळदी गुंडर फायदा विषय रे प्रायतः समस्ते जानिथिबे हेले काश एवं थंडा पाई यह रामबाण होता है। आजिर एही रेमेडी को बनवाई आपण हळदी गुंडर प्रयोग निहाती करंतु किंतु बंधुगण मन रखंतु आपण को एथि ओरिजिनल हळदी गुंडर आवश्यकता पड़िबो। मार्केट रो मिलुथुबा हळदी खंड को आपण किणी आनतु एवं ताहाको ग्राइंडिंग करी एही परि गुंड प्रस्तुत करंतु। यह आपणकर थंडा काश एवं विभिन्न प्रकार रोग को शरीर दूर करने बहुत अधिक चमत्कारी होता है। तेज बंधुगण आपन को केवल यही 3टी घरोई सामग्री आवश्यकता पड़ो जहाँ आपण रोषे घर कि तेजराती दुकान बहुत सहजरे मिल एबे बंधुगण आपण यही 3टी सामग्री को भल भाव मिक्स कर दिंतु। यह भाव चकटी चकटी भल भाव मिक्स कर दिंतु। बंधुगण यह भल भाव मिक्स करी यार लडू प्रस्तुत करबा। बंधुगण काश भली समस्या को भल करने दूर करने अनेक लोक विभिन्न प्रकार कफ सिरप एवं मेडिसिन सेवन करथांती किंतु बंधुगण मन रखंतु कौन भी कफ सिरप किंबा मेडिसिन सेवन करने द्वारा आपनक काश बसी जाए किंतु आपनक काश संपूर्ण रूपे ठीक होई न थाए। आज मु आपनक जो घरोई उपचार बनवा शिखौची यार प्रयोग करी देखंतु देखिबे बंधुगण आपनकर जेकोसी प्रकार काश होता ताहा संपूर्ण भावे दूर हो यह को बनवा बहुत सहज अटे। आपण घरे यह को बने यार सेवन करें केवल 1 ରୁ 2 दिन आपण यार सेवन करके देखंतु देखिबा आपणक भयंकर रु भयंकर काश भली समस्या बा कफ भली समस्या संपूर्ण भावे दूर हो बंधुगण मन रखंतु जदि आपणकर सर थ्रोट होई अछि बा आपणकर ड्राई कफ भली समस्या अछि बा सुखिला काश भली समस्या अछि तेबे आपण एथिरे घियर प्रयोग करि परिबे। अल्प मात्रा रे घियर प्रयोग करी आपण एहा को बनांतु। बंधुगण एथारे मु अल्प मात्रा रे घियर प्रयोग करूछि बेसी मात्रा रे घियर प्रयोग एथिरे करंतु नाही। बंधुगण घियर प्रयोग करी एही रेमेडी को बनेबा द्वारा आपनको सुखिला काश बा ड्राई कफ भली समस्या संपूर्ण भावे दूर होता है। जदि आपनको सुखिला काश हेउछि तेबे आपण एथिरे अल्प घियर प्रयोग मध्य करि परिबे। एबे बंधुगण एही समस्त सामग्री को आपण भल भाबरे मिक्स कर दियंतु। देखंतु बंधुगण एही समस्त सामग्री मु भल भाबरे मिक्स कर देली। एबे बंधुगण आमे एथिरे छोट छोट लडू बनेबा। आपण एही परि एहा को भल भाबरे दळी साइला परे आपण एथिरे बहुत सहजरे लडू बने एमिति छोट छोट लडू बनातु। देखंतु एमिति छोट छोट लडू आपण को बनेबा को पड़िबो। एही परि भाबे आपण एथिरे छोट छोट लडू बनातु। कोनोसी भी एलोपैथिक मेडिसिन को खाइबा पूर्वरु आपण प्राकृतिक होम रेमेडी को निहाती ट्राई करंतु। जदि एथिरे आपण को काश भल न हुए तेबे आपण एलोपैथिक मेडिसिन रो सेवन करंतु। किंतु बंधुगण मु आपण को सब बेले कहि आसी
आयुर्वेदिक होम रेमेडी को आपण सब बेले ट्राए करंतु ताहा हम देह पय क्षतिकारक होई न थाए बरं आपणकर जेकोसी भी समस्या अछि ताहाको समूले विनाश करि थाए हेई पारे घरोई उपचार रो आपन को इंस्टेंट रिलीफ न मिल पारे हेले मन रखंतु बंधुगण घरोई उपचार रो प्रयोग करिबा द्वारा बा ताहार सेवन करिबा द्वारा आपणकर जेकोसी प्रकार रो समस्या होइता ताहा समूले दूर होइथाए बंधुगण आज मु आपनको जे रेमेडी बनै देखौछि ताहा आपनको काश को दूर करिबा सहित एहा आपनकर ठंडा भली समस्या को मध्ये दूर करिथाए एहा आपनकर कोल्ड एंड कफ भली समस्या दूर करिया पय बहुत अधिक चमत्कारी एवं बहु पुरातन घरोई उपचार अटे निहाती थरे आपण एहा को एही परि भाबे बनै ट्राई करंतु देखिबे आपनको 100% रिजल्ट मिलिबो खास करी ड्राई कफ बा सुखिला काश रे एहा बहुत अधिक चमत्कारी होइथाए सुखिला काश बा ड्राई कफ भली समस्या जदि आपनकर अछि ताहले एही परि लडू बनै आपण ट्राई करंतु देखिबे आपनको तुरंत आराम मिलिबो बंधुगण एहा आपनकर काश भली समस्या को संपूर्ण भाबे ठीक करिवो तबे देखंतु बंधुगण मु किछि लडू बनै देली एपरि आपण एथिरे लडू बनांतु एबे बंधुगण जानि नियंतु आपणकर काश बा कफ भली समस्या दूर करिया पय आपण एही लडूर सेवन किपरि भाबे करिवे बंधुगण जेकोसी समय आपनको काश भली समस्या हेउछि बा आपनको काश हेउछि सेही समय एथिरु गुटे लडू नियंतु एवं एहाको आपनको कळेरे रखी अल्प अल्प करी चूसंतु बंधुगण एथिरु बाहरुथुबा रस को आपण ढोकी दियंतु देखिबे तुरंत आपनको आराम मिलिबो एवं आपणकर काश भली समस्या संपूर्ण भावे दूर होई जिवो बंधुगण आजिर एही रेमेडी आमे जे सब सामग्री सहायता रे बनेले एहार कॉम्बिनेशन आपणकर काश भली समस्या दूर करिया पय बहुत अधिक चमत्कारी होइता एमिति कोनोसी प्रकारर मेडिसिन नाही जहा आपणकर काश को दूर करि परिबो किंतु थरे एही परे आपण एही प्राकृतिक रेमेडी को बनै ट्राई करंतु देखिबे आपणकर काश भली समस्या तुरंत ठीक होई जिवो बंधुगण किंतु मन रखंतु जदि आपणको कफ वाला काश हेउछि तेबे आपण एथिरे घियर प्रयोग करंतु नाही किंतु जदि आपणको ड्राई कफ बा सुखिला काश तेबे आपण एथिरे अल्प घियर प्रयोग करंतु एवं लडू को आपण एही उपाय रे सेवन करंतु देखिबे आपणकर जेकोसी प्रकार काश होताउ ता तुरंत दूर होई जिवो बंधुगण यह बहु पुरातन एवं संपूर्ण प्राकृतिक घरोई उपचार अटे एवं आपण जानिछंती एथिरे आपण कोन प्रयोग करिसंती जहा आपणक शरीर पय क्षतिकारक होई न थाए बरं यह आपणकर काश एवं कफ भली समस्या को दूर करिबा सह आपणकर कोल्ड भली समस्या बा ठंडा भली समस्या को मध्ये दूर करिथाए तेबे आपणकर काश भली समस्या को बा आपणकर ड्राई कफ भली समस्या को दूर करिया पय आपण थरे निहाती एही लडू को बनै ट्राई करंतु देखिबे आपणकर काश बा कफ भली समस्या तुरंत दूर होई जिवो आशा करछि आजिर एही सुंदर वीडियोटी आपनको निहाती भल लागिथिबो जदि आजिर एही वीडियोटी आपनको टिके भल लागते तेबे गोटे लाइक करंतु एवं एमिति प्रकार वीडियो देखा पय हम चैनल को सब्सक्राइब करंतु तेबे बंधुगण आज पय एतिकी पुणी देखा हबो को नूतन सुंदर अध्याय सह धन्यवाद।